अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं आज आपको बताने जा रहा हूँ कंप्रेसर के अंदर जो कंप्रेसर रनिंग स्टार्टिंग कॉमन जो होते हैं, अगर वो बुझ गया हो तो अपने कैसे चेक करना है मैं आज आपको बताने जा रहा हूँ। ठीक है, सपोज मानिए कि 3 वायर क्लिप है अपने पास, 1 2 कंप्रेसर के टर्मिनल बराबर। अब इसमें रनिंग कौन सा, स्टार्टिंग कौन सा, कॉमन कौन सा है, अपने को चेक करना हो तो अपने कैसे चेक करेंगे मैं बता रहा हूँ आपको। सबसे पहले क्लिप ऑन मीटर लेंगे, अपने क्लिप ऑन मीटर को कंटिन्यूटी की मोड पर रखेंगे बराबर। अब एक कंटिन्यूटी का सिरा, पहले कोई भी पहले 2 पे रखना, अपने कोई भी दो पे रखना है। उसकी वैल्यू आ रही है 2.6 बराबर, ध्यान में रखना, आपके लिख देना है कि इसकी 2.6 और इस वाले की वैल्यू आपको चेक करने की है, उस पे आ रहा है 1.1। अब इस वाले की पॉइंट चेक करनी है, उस पे आ रहा है 1.5। जिस पे वैल्यू कम है वो अपना कॉमन है, जिस पे वैल्यू कम होगा वो अपना कॉमन होगा। देखिए इधर आइए, सपोज मानिए 3 है, अभी दोनों पे आ रहा है 2.6, इस पे और इस पे आ रहा है 1.1 और इस पे आ रहा है 1.5। इसका मतलब ये कॉमन है अपना, ये कॉमन अपना बन गया। ठीक है, अब बाकी रनिंग स्टार्टिंग देखना है तो कोई भी प्रोब अपने एक यहाँ पे रखे, प्रोब कोई भी सिरे पे रखे। इस पे आ रहा है 1.1 और इस पे आ रहा है 1.5। जिस पे ज़्यादा आ रहा है वो स्टार्टिंग है, नहीं जिस पे कम आ रहा है वो रनिंग है। ठीक है, ये वीडियो को समझना पड़े और मेरे को कमेंट कर सकते हैं।